चतुर बंदर और मगरमच्छ। एक नदी किनारे एक बंदर पेड़ पर रहता था। वह मगरमच्छ को मीठे फल देता और दोनों अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन मगरमच्छ की पत्नी ने बंदर का दिल खाने की योजना बनाई। मगरमच्छ ने बंदर को नदी पार ले जाने के बहाने अपनी पीठ पर बैठा लिया। नदी के बीच में उसने कहा, मैं तुम्हारा दिल खाने ले जा रहा हूं। बंदर ने चतुराई से कहा, मेरा दिल तो पेड़ पर है, मुझे वापस ले चलो। मगरमच्छ उसे वापस ले गया। बंदर पेड़ पर चढ़कर बोला, तुमने दोस्ती तोड़ी, अब मैं तुम्हें कभी फल नहीं दूंगा।